religion as well. Listen, Dr. Mara, daydreaming is a very bad habit. Believe me, sir. I can prove it to you. Well, waste our time, Dr. Mara. Please go home. कहते हैं दिन में सपना देखना बुरी आदत है। घर जाओ, सो जाओ। ये भी नहीं जानते हर डिस्कवरी, हर खोज पहले सपना ही होता है। तुम दिल छोटा मत करो संजय। दुनिया हर नई बात को पहले ठुकराती है, बाद में मान लेती है। हमारे साथ भी ये होगा। Hello, how are you? संजय, क्या ये हो सकता है कि इस ब्रह्मांड की वो दुनियाएं जो एक दूसरे से करोड़ों मील दूर है, कभी मिल पाएंगे? क्यों नहीं हो सकता है? जिस तरह हम चांद पे गए हैं, मार्स और जुपिटर पे स्पेस शटल्स भेजे हैं, उसी तरह वो भी हमारी दुनिया के बारे में जानने की कोशिश कर रहे होंगे। इसलिए कई बार वो तस्करी या यूएफओस देखे गए हैं। ये लाइट्स ऑन क्यों हुई?